बाढ़ के कहर से कई राज्य प्रभावित हुए हैं। हालात से निपटने के लिए एनडीआरएफ की कई टीमें काम कर रही हैं। न्यूज वर्ल्ड इंडिया संवाददाता मनीष शुक्ला ने एनडीआरएफ के डीजी ओपी सिंह से की है बातचीत। देश के कई हिस्सों में बाढ़ का कहर जारी है और ऐसे में एनडीआरएफ की टीम राहत एवं बचाव कार्यों में जुटी हुई है और हम इस मामले में बात करेंगे एनडीआरएफ के डीजी ओपी सिंह जी से। सर, जो पूरे देश में कई हिस्सों में बाढ़ का कहर जारी है, क्या ताजा स्थिति है अभी और एनडीआरएफ की टीम लगातार राहत एवं बचाव कार्यों में जुटी हुई है? देखिए, पिछले 2 महीने से हम लोग बाढ़ की स्थिति पर नजर रखे हुए हैं और देश के विभिन्न भागों में बाढ़ की स्थिति बहुत भयावह थी, जिसके कारण हमारी 80 टीमें लगी हुई थी। उसमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, इन सभी इलाकों में हमारी टीमें लगी थी। अभी जो वर्तमान समय में 2 स्टेट्स ऐसे हैं जहां पे स्थिति बहुत ही गंभीर है, वो है बिहार और उत्तर प्रदेश। बिहार में हमने अभी तक 21 टीमों को वहां लगाया है और लगभग 900 से ज़्यादा रेस्क्यूअर्स हमारे वहाँ वर्क कर रहे हैं। हम लोगों ने 17,000 से ज़्यादा लोगों को रेस्क्यू किया है और लगभग 5,000 से ज़्यादा लोगों को मेडिकल असिस्टेंस दिया है। और सबसे बड़ी बात है कि हम लोगों ने मोबाइल हॉस्पिटल बनाकर नावों पर, बोट्स पर उनको और दूर दूर दराज लोगों तक अपने मेडिसिन को, अपने डॉक्टर्स को, अपना पैरामेडिकल स्टाफ को वहाँ भिजवाया है। और साथ ही साथ हमने जानवरों को, पशुओं को भी बचाया है और कई ऐसे क्षण आए हैं जहां गर्भवती महिलाओं को हम लोगों ने हॉस्पिटल पहुंचाया है। तो इस प्रकार का ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस एनडीआरएफ के जवान बिहार के कई इलाकों में कर रहे हैं। और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में हमारी 19 टीमें लगी हुई हैं और कई जगहों पर पानी का स्तर गिरा भी है, लेकिन कई जगहों पर अभी भी डेंजर लेवल से गंगा और यमुना और बह रही है। हम उन इलाकों पर कंसंट्रेट कर रहे हैं जहां पे लोगों को अभी भी इवैक्यूएट कराए जाने की स्थिति है और कराए जाने की संभावनाएं हैं। हालांकि लोग अभी इवैक्यूएट हो नहीं पा रहे हैं, होना नहीं चाहते हैं, लेकिन हम उन्हें सुरक्षित स्थान पर ले जाना चाहते हैं। और साथ ही साथ हम उनको रिलीफ डिस्ट्रीब्यूशन में भी काम कर रहे हैं। हम स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन की मदद से उनको हम रिलीफ मटेरियल्स भी दे रहे हैं, जिसमें फूड स्टाफ है या वाटर बॉटल्स है, इस तरह की दे रहे हैं। तो इन दोनों राज्यों में, बिहार में और उत्तर प्रदेश में, लगभग 40 से ज़्यादा टीमें हमारी लगी हुई हैं और दोनों प्रांतों के विभिन्न इलाकों में एनडीआरएफ के जवान दिन रात मेहनत करके लोगों को बचा रहे हैं। देश में बाढ़ का प्रकोप जारी है, लेकिन एनडीआरएफ का मानना है कि जल्द से जल्द स्थिति को सामान्य कर लिया जाएगा। नई दिल्ली से कैमरामैन रोहित के साथ मनीष शुक्ला, न्यूज वर्ल्ड इंडिया।